Good morning, everyone. I'm Rajdeep Singh from SIRT Excellence. Today we are going to start a new topic of Unit 2, that is VLIW architecture. So VLIW, this is an abbreviated form of very long instruction word architecture. It is actually this VLIW architecture is a special case of processor which is generalized from two concepts. First one is horizontal microcoding and second one is superscalar processing. Now what is actually is a VLIW machine? So VLIW machine, as its name suggests, that it is using an instruction which is of hundreds of bits. Its instruction word is having hundreds of bits of in length, which is executed by multiple functional units that are used concurrently. Now these all functional units share the use of common register file, and different field of long instruction words carry the opcodes that is to dispatch to different functional units. Now program written actually what is very long instruction word architecture or very long instruction word machine, hum bahut sare short instruction words ko compact kar dete hain aur ek bada instruction word banate hain aur ek parallel processing machine ka use karke jisme hum more than one functional units use karte hain uska use karke hum is instruction ko execute kar sakte hain. So in this block diagram, you can see what is VLIW architecture. VLIW architecture is nothing. I'm again saying VLIW is very long instruction word. बिल्कुल जो नाम है वही इसकी definition है. हम एक बहुत बड़े instruction को, एक ऐसी machine है जिसमें एक इसका instruction word जो होता है वो hundreds of bits का होता है. इस लॉन्ग इंस्ट्रक्शन को एग्जीक्यूट करने के लिए हम मोर देन वन फंक्शनल यूनिट्स का यूज करते हैं. जैसे आप देख रहे हैं, आपके पास लोड एंड स्टोर यूनिट है, फंक्शनल पॉइंट ऐड यूनिट अलग है, इंटीजर एएलयू अलग है, ब्रांच यूनिट अलग है, एंड सो ऑन. सो देयर आर मेनी डिफरेंट फंक्शनल यूनिट जिसका अलग अलग टास्क है, वो कॉन्करेंटली वर्क करता है. और इस एक नीचे आप देखिए एक इंस्ट्रक्शन फॉर्मेट बना हुआ है VLIW इंस्ट्रक्शन. इसमें पहला जो आपको पोर्शन दिख रहा है दैट इज लोड एंड स्टोर ऑपरेशन. हम इसमें करते क्या है कि बहुत सारे इंस्ट्रक्शंस के एक तरह के ऑपरेशंस को कॉम्पैक्ट कर लेते हैं. फॉर एग्जांपल, बहुत सारे इंस्ट्रक्शन के लोड एंड स्टोर ऑपरेशन को एक साथ कॉम्पैक्ट कर लिया, उनके फंक्शनल पॉइंट एडिशन ऑपरेशन को एक साथ कॉम्पैक्ट कर लिया, मल्टीप्लाई ऑपरेशन को एक साथ कॉम्पैक्ट कर लिया, ब्रांच टाइप ऑपरेशन को एक साथ इनकॉर्पोरेट कर लिया, एंड देन वी डिस्ट्रीब्यूट और वी कैन से वी डिवाइड दीज इंस्ट्रक्शंस इनटू डिफरेंट फंक्शनल यूनिट और कॉन्करेंटली हम उस चीज को एग्जीक्यूट करते हैं बाय यूज ऑफ अ लार्ज रजिस्टर फाइल. सो दिस इज अ VLIW मशीन. दिस इज अ वेरी स्मॉल कॉन्सेप्ट व्हिच यू शुड हैव टू रिमेंबर. Now next main topic of this unit is memory hierarchy. Now every machine which we are using is following a memory hierarchy. Whatever storage devices you are using in that machine, like register, caches, main memory, disk devices or tape units or anything which stores some data, comes under memory hierarchy and should have to follow the rules of memory hierarchy, and it should be organized in a hierarchical form. Because if it does not follow this hierarchy, that machine will not work. Okay, this hierarchical organization is characterized by five parameter. कोई भी machine है, अगर हम उसमें storage device use कर रहे हैं, तो that storage devices should be arranged in a hierarchy and it should follow the rules of that memory hierarchy. और इस memory hierarchy को हम पांच पैरामीटर से कैरेक्टराइज करते हैं जो आपके सामने दिए हुए हैं. फर्स्ट वन इज एक्सेस टाइम, जिसको हम TI से रिप्रेजेंट करते हैं, मेमोरी साइज जिसको हम SI से रिप्रेजेंट करते हैं, कॉस्ट पर बाइट जिसको हम CI से रिप्रेजेंट करते हैं, ट्रांसफर बैंडविड्थ जिसको हम BI से रिप्रेजेंट करते हैं, और यूनिट ऑफ ट्रांसफर जिसको हम XI से रिप्रेजेंट करते हैं. आई होप यू ऑल नो द मीनिंग और डेफिनेशन ऑफ दीज फाइव पैरामीटर्स, बट then also I'm defining it in brief. So what is access time? Access time is the time taken to access some data from a type of any type of memory.
कितना समय लगेगा हमें, सपोज हमें चाहिए x की वैल्यू, दैट x की वैल्यू इज स्टोर्ड इन सम लेट्स से हार्ड डिस्क, सो कितना टाइम लगने वाला है मुझे उस x की वैल्यू को उस हार्ड डिस्क से फेच करने में, दैट विल बी कॉल्ड एज एक्सेस टाइम. सो एक्सेस टाइम ऑफ वन मेमोरी इज डिफरेंट फ्रॉम एक्सेस टाइम ऑफ अनदर मेमोरी. अगर वही x की वैल्यू RAM में स्टोर्ड है, मेन मेमोरी में स्टोर्ड है, तो मुझे कम टाइम लगेगा बिकॉज RAM की स्पीड फास्ट होती है, एक्सेस टाइम फास्ट होता है. सो एक्सेस टाइम ऑफ एवरी मेमोरी स्टोरेज डिवाइस इज डिफरेंट. ठीक है, तो पहला पैरामीटर ये हुआ. दूसरा इज मेमोरी साइज. आपके मशीन में अगर आप ध्यान दें तो जो भी स्टोरेज डिवाइसेस आप यूज कर रहे हैं उसकी मेमोरी साइज भी अलग अलग होती है. क्या आपने कोई मशीन देखी है जिसमें हार्ड डिस्क और रैम की साइज बराबर हो? नेवर. ओके, क्या आपने कोई मशीन देखी जिसमें कैश और हार्ड डिस्क की साइज बराबर हो? नेवर. सो मेमोरी साइज इज ऑल्सो अ पैरामीटर जिस जो एक हायरार्किकल फॉर्म में मेमोरी को ऑर्गेनाइज करता है. थर्ड वन इज कॉस्ट पर बाइट. सिंस कॉस्ट पर बाइट ऑफ डिफरेंट मेमोरी इज डिफरेंट, एक हार्ड डिस्क ऑफ सम 1 TB विल कॉस्ट अराउंड 3,000 to 4,000, बट रैम ऑफ 1 TB विल कॉस्ट अराउंड डोंट नो, इट विल बी मच हायर देन दिस 3,000-4,000 प्राइस. So cost per byte of different type of memory will be different. So this is the third parameter which will differentiate or which will arrange the memory different memory devices into a hierarchy. Third, the fourth thing is transfer bandwidth. So every memory has a transfer bandwidth. आप सब ने ऑब्जर्व किया होगा कि whenever you are copying a data from USB to hard drive, first scenario, and whenever you are copying data from hard drive to memory, in both the scenario bandwidth is different, speed different होता है. एक केस में आपका डेटा जल्दी ट्रांसफर होगा, एक केस में डेटा स्लो ट्रांसफर होगा. तो ट्रांसफर बैंडविड्थ हर मेमोरी की अलग होती है, कितने बाइट पर सेकंड या कितने बिट्स पर सेकंड ट्रांसफर करता है कोई मेमोरी, ये हर मेमोरी की डिफरेंट होगी. नाउ नेक्स्ट इज यूनिट ऑफ ट्रांसफर. नाउ यूनिट ऑफ ट्रांसफर इज द मिनिमम और द यूनिट बाय विच मेमोरी ट्रांसफर्स इट्स डेटा. सपोज अगर हम रजिस्टर की बात करें तो इट ट्रांसफर्स द डेटा बिट बाय बिट बिकॉज उसको वो होल्ड इतना कर पाता है. एक यूएसबी की बात करें तो हो सकता है वो केबी या एमबी पर सेकेंड्स में करता है डेटा ट्रांसफर एंड सो ऑन. सो यूनिट ऑफ ट्रांसफर इज ऑल्सो डिफरेंट फ्रॉम डिफरेंट मेमोरी डिवाइसेज. नाउ इन दिस ब्लॉक डायग्राम यू कैन सी हाउ अ मेमोरी इज ऑर्गेनाइज इन अ मेमोरी डिवाइसेज आर ऑर्गेनाइज इन हायरार्की. तो सबसे पहले ऊपर आप देख रहे हैं कि I have drawn a block which is considering a register which is in CPU. Okay, I will discuss why this block of register is drawn separate to this rest of the pyramid. Now first thing, first topmost memory device which is used is cache. Then main memory, then disk storage, then backup storage. Now this, you can see the left hand side arrow. As we are going downside the level, our capacity is increasing and access time is also increasing. Cache ko access karne mein bahut kam samay lagta hai, fast memory hoti hai. Wahi backup storage ko ya disk storage ko access karne mein zyada samay lagta hai. And right hand side pe agar aap arrow ko dekhen, as we are going up the level, there is an increase in cost per byte. Jaise jaise hum level mein upar jate hain, memory ka cost per byte mehanga hota jata hai, increase hota jata hai. Okay, so we are starting from level 0 jo aap sabse upar hai, then level 1, then level 2 and 3 and 4. Aur jaise jaise hum niche jate hain, hamari capacity bhi increase hoti jati hai memory ki. Now why I have drawn the block of register different from this pyramid. So registers को कई ऑथर्स रजिस्टर्स को मेमोरी हायरार्की का पार्ट नहीं मानते हैं. व्हाई? बिकॉज रजिस्टर्स डू नॉट हैव देयर ओन यू कैन से एक्सेस टाइम, उसका खुद का कोई स्पीड नहीं होता है. ठीक है, यहाँ पे आप देखिए लिखा हुआ है
यहाँ पे जो पैरामीटर्स हैं उनको रिलेट किया गया है. मेमोरी डिवाइसेस एट लोअर लेवल आर फास्टर टू एक्सेस, स्मॉलर इन साइज, मोर एक्सपेंसिव पर बाइट विद हायर बैंडविड्थ, जो भी मैंने बताया उसी चीज को हमने सिम्बॉलिकली यहाँ पे लिख दिया है कि जो लेवल में ऊपर होगा उसका टाइम एक्सेस टाइम कम होगा, जो नीचे होगा वो ज्यादा होगा. साइज जिस जो ऊपर है लेवल में वो कम होगा, जो नीचे है वो ज्यादा होगा, एंड सो ऑन. सो दिस इज वेरी सिंपल, जो अभी मैंने बताया उसको बस सिम्बॉलिकली मैंने यहाँ लिख दिया. नाउ वी वर टॉकिंग अबाउट रजिस्टर. सो रजिस्टर्स आर पार्ट ऑफ प्रोसेसर. ओके, रजिस्टर ट्रांसफर ऑपरेशंस आर डायरेक्टली कंट्रोल्ड बाय द प्रोसेसर, एंड इसका जो ट्रांसफर होता है वो डिपेंड करता है प्रोसेसर की स्पीड पे, दैट इज वन क्लॉक साइकिल ऑफ द प्रोसेसर. इसका खुद का कोई एक्सेस टाइम नहीं, वो ट्रांसफर बैंडविड्थ नहीं होती है, जिसकी वजह से कई डिजाइनर्स इसको मेमोरी हायरार्की का पार्ट नहीं कहते हैं. बट देन ऑल्सो देर इज अ लिटरेचर, देर आर लिटरेचर्स विच कंसिडर इट एज पार्ट ऑफ मेमोरी हायरार्की. व्हाई? बिकॉज इट इज अ स्टोरेज डिवाइस, इट इज यूज्ड टू स्टोर सम डेटा, देयरफॉर इट विल बी कंसिडर्ड इन एज अ पार्ट ऑफ मेमोरी हायरार्की. नाउ सेकेंड टाइप ऑफ मेमोरी स्टोरेज डिवाइस वॉज कैश. So cache is normally used to deal with memory access latency, जो delay होता है main memory या hard disk से किसी data को fetch करने में, उसको खत्म करने के लिए हमने intermediate एक memory use की जिसको हमने बोला cache. Now this cache can be used at multiple level as per requirement and speed. जहाँ पे हम recently used data को store करते हैं और if that data is referenced further in future, उसको हम तुरंत access कर सकते हैं with less delay. Next storage device is main memory. The main memory is also called as primary memory. ये बहुत large होती है cache के comparison में. इसको RAM chips का use करके implement किया जाता है and it is managed by memory management unit which is operated by operating system. Now talking about disk drive and backup storage. So disk storage जो है that is highest level of online memory. Now there are two types of memory, online memory and offline memory. Backup storage, ये disk storage में क्या difference है? देखिए disk storage is always attached to the computer. Whenever you turn on the computer, that disk drive is accessible. It is always online. Whenever computer is on, it can be accessed anytime. बट अगर हम बैकअप स्टोरेज की बात करें, जैसे हमारा ऑप्टिकल डिस्क, सीडी ड्राइव वगैरह, ये ऑफलाइन मेमोरी में आते हैं. व्हाई? बिकॉज इसको हम आर्काइवल के लिए यूज करते हैं, बैकअप के लिए यूज करते हैं. ये कंप्यूटर सिस्टम स्टार्ट करते साथ ही एक्सेसिबल नहीं होते, इन्हें हमें प्लग इन करना पड़ता है, इन्हें हमें इंसर्ट करना पड़ता है, देन वी आर एबल टू एक्सेस दोज बैकअप स्टोरेज. सो दीज आर दी हाईएस्ट लेवल ऑफ द मेमोरी, जिनका कैपेसिटी ज्यादा होता है, एक्सेस टाइम भी ज्यादा होता है और कॉस्ट पर बाइट भी बहुत कम होता है. सो दीज आर द लेवल ऑफ मेमोरी हायरार्की. सो इन नेक्स्ट क्लास वील डिस्कस अबाउट द प्रॉपर्टीज ऑफ मेमोरी हायरार्की, दैट इज इंक्लूजन, कोहेरेंस एंड लोकैलिटी, विच इज वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक ऑफ दिस यूनिट. फॉर नाउ दिस इज डन. थैंक यू सो मच.